हे गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल विद अनदर वीडियो। आप देख रहे हैं सलमान अख्तर पैरट्स ब्रीडर। तो मैंने अपने लवबर्ड ऑर्डर किए थे जो कि अभी आने वाले हैं। आज संडे का दिन है। मैंने उनको अगस्त में ऑर्डर किया था और अब 5 मंथ हो गया है। तो अभी मेरे को उसको बस स्टैंड पर पिक करने जाना है और अभी मैं चलूँगा वहाँ पे, तो थोड़ा बहुत आप लोगों को रास्ते का वीडियो क्लिप मिल जाएगा। एंड जब मैं उसको घर पर लेकर के आ जाऊँगा तो आप लोगों को बताऊँगा कि कौन कौन सी वैरायटी मैंने मंगाई है, उसको भी आपको वीडियो में दिखाऊँगा। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा, और अगर आपको कोई भी ओपिनियन हो तो उसको ज़रूर बताइएगा, मैं उसका आंसर दूंगा। एंड बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। तो चलिए चलते हैं उसको पिक करने। Three days later. ये आप लोगों को दिख रहा होगा इसमें कि इसमें 4 पैर हैं। एक लूटिनो है, एक रोजी ऑफलाइन है, एक रोजी पीच फेस है और एक वो ब्लू मास्क है। तो ये जो 4 पैर हैं इसमें से ब्लू मास्क जो है वो रिंग में है, बाकी 3 नॉन रिंग है। तो ये अभी केज मैंने इनके लिए बनवाया नहीं है, तो अभी छोटे वाले केज में रखे हुए हैं इनको। एंड जैसे ही ये केज रेडी कर लेते हैं इनके लिए, तो अभी तो काफ़ी टाइम बाद ये सब छोटे हैं। फिर ये ब्लू मास्क की अलग ब्रीड लेंगे एंड बाकी सारे सब एक साथ रहेंगे। तो वीडियो को यहीं पर एंड करते हैं।